भाई ये देखो, आप सोच रहे होंगे ऐसा हुआ कैसे। ओके देखना भाई, ये सब साइजेस है जो नाक के ऊपर लगते हैं। और ये वाले जो ये स्टिकर्स है भाई, जिसके अंदर कुछ लोहे का या कुछ मैग्नेट होगा भाई, जो इधर चिपकता है। देखो भाई, ये सही दिख रहा एकदम भाई। नाक में है थोड़ा सा फूल जाता है थोड़ा, तो सांस लेने में आसानी होती है भाई। देखो भाई, जबरदस्त है लगता है।